राज्य में विधानसभा चुनावों को कुछ ही महीने शेष बचे हैं, जिसके चलते हर एक पार्टी अपने आप को एक्टिव करने में लगी है। बात अगर कांग्रेस पार्टी की करें तो कांग्रेस कार्यकर्ता भाजपा और आप को घेरती है। वहीं किसानी आंदोलन के चलते पंजाब में भाजपा अपना वजूद बनाने में लगी हुई है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता राज्य की कैप्टन सरकार को घेरने में लगी है, जिसके चलते आज पोस्ट ग्रेजुएशन स्कॉलरशिप को लेकर आप द्वारा राज्य सरकार को घेरा गया और राज्य के कैबिनेट मंत्री साधु सिंह धर्मसोत के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई और पुतला जलाकर रोष प्रदर्शन किया। आप कार्यकर्ताओं ने कैबिनेट मंत्री साधु सिंह धर्मसोत द्वारा बच्चों की स्कॉलरशिप में घोटाला किया है, जिस कारण बच्चों का भविष्य अंधेरे में नजर आ रहा है। अज का ये प्रोटेस्ट आम आदमी पार्टी वालों सारे पंजाब के जिला हैडक्वाटर किया जा रहा। इस तो पहलों कल असी आम आदमी पार्टी के एससी विंग वालों जलंधर के नकोदर चौंक के बहुत वड्डा प्रोटेस्ट करके पंजाब के वजीर साधु सिंह धर्मसोत का ते मुख्यमंत्री का पुतला फूकिया। असी जिहड़ा घोटाला पंजाब के अंदर एससी स्कॉलरशिप के स्कैम जिहड़ा होया 1860 करोड़ रुपये का घोटाला, जिहदे विच सीधे तौर पर पंजाब का जिहड़ा आ मंत्री आ साधु सिंह इनवॉल्व है, पंजाब का वित्त मंत्री मनप्रीत इनवॉल्व है। सो असी लगातार जिहड़ा पिछले अकाली बीजेपी राज के दौरान भी तो हुण भी कांग्रेस राज के दौरान जिहड़ा एससी विद्यार्थियों के नाल एसटी विद्यार्थियों के नाल जिहड़ा वजीफां 'च घोटाला किया जा रहा, लगातार आम आदमी पार्टी उहनूं उजागर करती रही है लोगों के अंदर। और कल बहुत वड्डा प्रोटेस्ट जिहड़ा जलंधर 'च भी किया, अज सारे पंजाब 'च किया जा रहा। अज इत्थे पठानकोट के अंदर साड़ी पार्टी की समुची टीम वालों साडे वलंटियर वालों इतने साधु सिंह धर्मसोत का पुतला फूकिया गया। असी मांग कर रहे हैं कि जिहड़े प्राइवेट जिहड़े इंस्टीट्यूट ने जिन्हां ने एससी ते एसटी विद्यार्थियों के रोल नंबर मतलब ना देने तो इनकार किया है, उन्हां दो पौने 2 लाख विद्यार्थी जिहड़े आ जिहड़े प्रभावित हो रहे हैं, जिन्हां ने पेपर देने आ ते किन्ने वड्डे मानसिक दबाव तो गुजर रहे, जिन्हां नूं अज तक जिहड़े आ रोल नंबर नहीं मिले। असीं मांग करदे हां वी तुरंत पंजाब दी सरकार जिहड़ी आ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਜ਼ੀਫੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਨੂੰ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਖਿਲਵਾੜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, ਜਿਸ ਮਾਨਸਿਕ ਦਬਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੱਚੇ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੇਪਰ ਦੇਣੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੋਲ ਨੰਬਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾਣ। ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰਵੱਈਆ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ ਤਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਮਹਿਲ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅਸੀਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਮੀਦ ਅਤੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂਦੇ ਵੇਲੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੁਣ ਚੰਦ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਆ, ਜਾਂਦੇ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲਏ, ਕੋਈ ਪੁੰਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲਏ ਅਤੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ। ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਗਏ 17 ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਜਿਹੜਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬੇਈਮਾਨੀ ਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਪਣਾ ਵਰਤੋਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੇਂਦਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਜੇ ਵਰਤੋਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਾ ਭੇਜਣਗੇ ਤਾਂ ਕੇਂਦਰ ਕੋਲ ਵੀ ਬਹਾਨਾ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਵਰਤੋਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਇਹ ਕਰਦੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਵਰਤੋਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜੇ ਕੇਂਦਰ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹਾਨਾਬਾਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ। ਦੋਨੋਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਸਲ ਮਾਇਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਲਿਤ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨਾਲ ਖਿਲਵਾੜ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿ ਨੈਤਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਧਰਮਸੋਤ ਹੈ, ਅਕਾਲੀਆਂ ਵੇਲੇ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਿੰਘ ਰਣਕੇ ਨੇ ਘਪਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਹੁਣ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਧਰਮਸੋਤ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕੈਪਟਨ ਨੇ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ 1860 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਆ ਇਹਦੀ ਵੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀ ਆ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਕਟਹਿਰੇ 'ਚ ਨਾ ਖੜੇ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਰਿਕਵਰੀਆਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਖਿਲਵਾੜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਅੱਜ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਟਹਿਰੇ 'ਚ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਮਿਲਣ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਮੰਡਲ ਤੋਂ ਬਰਖਾਸਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਘਪਲੇ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਕਵਰੀ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇ। ਅੱਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ
इस प्रोटेस्ट के विच इनवॉल्व हैगी है। असी सारे यही मंग करते हैं कि तरन सिंह जिन्होंने ये सब तो व्डा घोटाला एक पहले भी साबित होया कि जो स्कॉलरशिप बच्चों मिलनी चाहिए है एस सी एस टी बच्चों वो स्कॉलरशिप नहीं मिल पा रही तो बहुत ही व्डा एक घोटाला है पंजाब सरकार का। तो एक घोटाला नहीं है, हाल ही के पता लग्या होना है जो फतेह किड्स के उत्ते भी पंजाब सरकार ने बहुत व्डा घोटाला किया, वैक्सीनेशन लैके बहुत व्डा घोटाला किया। तो पंजाब सरकार का एक रवायती बन गया कि असी घोटाले के नाल ही सरकार चलानी है, गड्डी रगड़ रगड़ के सरकार चलानी है। पर अज पंजाब की एक एक जनता का जो आक्रोश है, पंजाब की जनता, पंजाब का नौजवान, पंजाब का एक एक वर्ग अज जाग चुका है। तो पंजाब सरकार ने यह चेतावनी देता है कि जे तुसी ये भ्रष्टाचार का अपना जो सिस्टम है, अपना जो कल्चर भ्रष्टाचार का पंजाब सरकार फैला रही है पंजाब दे विच, जे तुसी ये खत्म नहीं करोगे तो पंजाब की सड़कों के उत्ते लोग होर वड्डा ते होर तिखा प्रदर्शन करेंगे। नमस्कार, मैं टीना चौधरी, आम आदमी पार्टी तो पंजाब जॉइंट सैकटरी वूमेन विंग। अज असी सारे आम आदमी पार्टी वालों प्लस साढ़े पंजाब के एस सी विंग के प्रधान श्री लालचंद कटारू चक जी साढ़े नाल इतने शामिल हुए हैं, साढ़े डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट। अज साडा मुद्दा हैगा कि पंजाब दे विच जिन्ने दलित बच्चे ने उन्हां दीआं जिहड़ीआं प्री मैट्रिक जिन्नीआं भी एजुकेशन जो सरकार वल्लों फैसिलिटीज स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करवाइया जांदीआं सीगीआं उन्हां बेसिस दे उत्ते बच्चे अज बहुत ज़्यादा हरास हो रहे हैं। यूनिवर्सिटीज कॉलेज दे विच बच्चों नूं बैठन नहीं दिता जा रहा, बच्चों दीआं फीसिस जिहड़ीआं स्कॉलरशिप जिहड़ी सरकार जिहड़े साडे एजुकेशन मिनिस्टर्स ने हैगे ने तरनसोत जी उन्हां वल्लों अज असीं धरना प्रदर्शन करके उन्हां दा पुतला इत्थे फूक के असीं रोस प्रदर्शन कर रहे हैं। जिस तरीके दे नाल साडे बच्चियां दे साडे सरकार पंजाब दे बच्चियां दे दलित बच्चियां दा वजीफा नूं रोक के किस तरीके नाल बच्चियां नूं हरास किया जा रहा है, उन्हां नूं बच्चियां नूं कॉलेजेस दे विच उन्हां नूं एजुकेशन दे विच उन्हां नूं कोई सपोर्ट नहीं मिल पा रही और वो अज बहुत हरास हो रहे हैं। अज कित्थे खड़े है सेंटर गवर्नमेंट वल्लों जदों ये रिलीज़ होए तो अज जिहड़े साधु सिंह धर्मसोत जी ने अज वो वजीफा साडे बच्चियां दा कित्थे लैके बैठे ने। असीं इस चीज़ की मंग करते हैं और इन्हां दी सख्त तो सख्त कार्रवाई करवानी चाहिए है ता कि साडे जिहड़े सरकार दे विच जिहड़े बच्चे स्कॉलरशिप के हकदार ने उन्हां नूं टोटली पूरे जो उन्हां नूं हकदार ने प्रॉपर ढंग नाल मिलने चाहिए। रागी होम डेकोर गिव योर होम ऑफिसेज इंटीरियर एंड एक्सटीरियर वॉल्स सीलिंग फर्नीचर एंड डोर पैनल an elegant look. Expert in UV PVC wall, wallpapers, partition jali, wood flooring. आपकी काल्पनिक सोच को उतारे आकार में और आकार सवारे आपके घरों, दफ्तरों और किसी भी प्रकार के व्यवसायिक स्थलों को 100% eco-friendly, 100% moisture-proof, 100% termite-proof, excellent weatherability, sound-reducing, fire-retardant, recyclable and lightweight, जैसी खूबियों से भरी शीट्स, बेहतर व आधुनिक पसंद के लिए याद रखें, रागी होम डेकोर, केयर ऑफ रागी डिस्ट्रीब्यूटर्स एंड प्रमोटर्स, वार्ड नंबर 11, नियर नोबेल्टी मॉल, ममून रोड, पठानकोट, कॉन्टैक्ट अस ऑन 9540061113।